यदि आप ऑडियो बैलेंस करना चाहते हैं, इसका मतलब है कि यदि आप साउंड को मैनेज करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन कर लेना चाहिए। सेटिंग्स को ओपन करने के बाद आपको आना है एक्सेसिबिलिटी एंड कन्वर्जेशन, अर्थात ये जो हम बात बोल रहे हैं ये हमारा है रियलमी का फ़ोन का सेटिंग्स है। पर यदि आप रेडमी, ओप्पो, वीवो, सैमसंग या कोई भी एंड्रॉयड फ़ोन यूज करते हैं तो आपको आना होगा एडिशनल सेटिंग या एक्सेसिबिलिटी। आप कहीं भी जाए आपको एक्सेसिबिलिटी सेटिंग्स में आना ही है। ओके, यदि आपको यहाँ से नहीं मिल रहा है तो आप जाइए सर्च बार में जाकर यहाँ से एक्सेसिबिलिटी सेटिंग को सर्च करके वहाँ से आप इंटर कर सकते हैं। ओके, पर मैं आपको सेटिंग के माध्यम से ले जाने का प्रयास कर रहा हूँ मैं, ठीक है। यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी एंड कन्वर्जेशन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद आपको एक्सेसिबिलिटी सेटिंग्स पर क्लिक करना होगा और यहाँ से आने के बाद आपके पास विजन और यहाँ पर हियरिंग पर आपको क्लिक करके यहाँ से आप आ सकते हैं ऑडियो बैलेंस वाले सेक्शन में। इसके बाद यहाँ से आप मन चाहे ऑडियो बैलेंस कर सकते हैं राइट साइड या लेफ्ट साइड, जिसका भी आवाज़ आपको धीमी या ज़्यादा करना है आप यहाँ से उसे कर सकते हैं। यदि आप चाहते हैं कि नहीं धीमी आवाज़ नहीं बल्कि हमको इक्वल मिले, बराबर मिले, तो आप बीच में कर सकते हैं। या आप सोच रहे हैं कि नहीं जो आवाज़ कम बेस आ रहा हमारा मोबाइल का आवाज़ जो बढ़ जाए, इसके लिए आपको मोनो को ऑन कर देना चाहिए। इसमें ज़्यादा नहीं, इतना ही सा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।